हेलो, मैं डॉक्टर प्रियंका जोशी, चेस्ट एंड एलर्जी स्पेशलिस्ट भोपाल से। तो आज बात करते हैं टीबी यानी ट्यूबरकुलोसिस के शुरुआती लक्षणों के बारे में। अगर आपको 2 हफ्तों से ज़्यादा खांसी हो रही है, लगातार बुखार आ रहा है, रात में पसीना आ रहा है या बिना किसी वजह के आपका वेट लॉस हो रहा है, तो इन सिम्टम्स को इग्नोर ना करें। कुछ पेशेंट्स में बलगम आना, ज़्यादा थकान होना या भूख कम लगना भी टीबी के शुरुआती लक्षण हो सकते हैं। याद रखिए, टीबी एक ट्रीटेबल डिसीज़ है, लेकिन इसका समय पर डायग्नोसिस होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको या आपके परिवार में किसी और को ये सिम्टम्स हैं, तो आज ही अपना अपॉइंटमेंट बुक करिए और अपना चेस्ट इवैल्यूएशन कराइए।